Hello friends, trying yet another live stream now. Of late it's been really difficult, you know, due to that internet connectivity issues, but I hope this time we get through, and this is a live stream in which we need to solve some little basic problems of surface area and volume. Now I've already shared the basic video in which I told you all the formulas which you need to know for actually solving the problems of this surface area and volume. So in that basic video, there are all the formulas, nearly everything, you know, 10 different figures, three-dimensional figures I have already discussed. And those formulas are a must for actually attaining mastery over any concept of surface area and volume. So if you have not seen that particular video, then you need to first see that video, because these questions are not going to be easy if you are not following those links which I am posting on various groups. So as I share the live link, because I think notification for this particular live stream will not go to the viewers, because YouTube has restrictions on a number of notifications which can be sent to the viewers. So you can just try and send the notification to your friends so that they can join in for this particular live stream, and we hope we have a decent number of students who can participate here. As I also share the live link with my friends and my students of Tagore School and various other schools, you know, who are joining in every day for the live streams. So even you can do that. We will have a shortened live stream because of the connectivity issues. So this is a little bit embarrassing for everybody who are watching, because live streams are something, you know, we need to conduct daily, and we need to have a good mastery over all these concepts which we have been discussing. Okay, so let's see now some basic questions. We have very less number of students because notification has not gone to them. Never mind, we will start the lecture. They can watch it later on when they join through the uploaded video. Okay. So the first question which I am going to take up, these are all basic problems of surface area and volume. Okay. So now let's have a simple question first up. The circumference of base of a 9 meter high cone is 44 meters. Find the volume. Now, why I am taking up such questions, you know, these type of questions are taken up only when you have to be acquainted with the formulas. Now, first of all, aapko formula aane chahiye. Jab aapko formula aayenge, to आप बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे. ओके, सो आई होप नाउ द वीडियो इश्यू इज रिजॉल्व्ड एंड मोस्ट ऑफ यू आर एबल टू सी दिस वीडियो क्लियर. सो गिव मी अ यस इफ यू आर एबल टू वॉच दिस इजीली एंड क्लियरली. ओके, गिव मी अ यस. If you are able to watch this clearly, the board is visible to you, because I have written the first question now on the board. Okay, already answer is here, 462. Great, great work. I thought I'm just warming up, and people are already there with the answer. Meenakshi, very well done. Let's see. Now, सबसे पहले आपको फॉर्मूले बहुत अच्छी तरह से आने चाहिए. वो फॉर्मूलों की वीडियो देख लेना जो मैंने शेयर की हुई आपको. The circumference of base of a 9 meter high cone. Cone की height 9 meters है, and circumference of base, जहां भी circumference of base आएगा cone का, वो 2 pi r है.
दैट इज 44, अब आपको वॉल्यूम निकालनी है. सो जब भी यहाँ पे 2 × 22/7 into r equal to 44 होगा तो r की वैल्यू अपने आप ही पता लग जाती है, r 7 मीटर्स आ गया. सो r और s दोनों पता है, अब वॉल्यूम निकाल लेंगे हम. वॉल्यूम इज, वॉल्यूम ऑफ कोन इज 1/3 πr² h. बस सीधा सीधा है क्वेश्चन, डायरेक्ट आपने फॉर्मूला पुट करना है और आंसर निकल आएगा उसका. सो इट्स वेरी इजी, 3 कैंसिल्स 3 टाइम्स एंड 7 गोज, देन 22 into 21 will be your answer. So 21 into 2 is 42, 2, 4. So 42 and 4, 46. So this is 462 meter cube, which is the answer of this particular question. Very easy question indeed. And everybody can really see this clearly now, except one or two people. I think aap apne screen resolution ko badha lein, kyunki I've made arrangements for the internet connectivity issue to be resolved now. So this is the first question which I wanted to tell to you today. बहुत बेसिक क्वेश्चंस करने वाले हैं ताकि हम फॉर्मूले जो हैं वो अच्छी तरह से एक बार रिवाइज हो जाए हमें सारे फॉर्मूले. क्लास नाइन्थ के हों चाहे आप क्लास टेंथ के हों, जो भी ये लोग देख रहे हैं क्लास नाइन टेंथ वाले बच्चे, वो सब फॉर्मूलों को धीरे धीरे रिवाइज करते रहेंगे. वीडियो ऑलरेडी शेयर्ड है आप लोगों के साथ ग्रुप्स के ऊपर. सो दिस वॉज द फर्स्ट क्वेश्चन फॉर टूडे. चलते हैं आगे और एक क्वेश्चन लेते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट करेंगे क्वेश्चन को. दिस क्वेश्चन नंबर 2. A cylinder just encloses a sphere of radius r. A cylinder just encloses a sphere of radius r. क्या निकालना है हमने? Find the curved surface area of cylinder. अब सिलेंडर जो है वो स्फीयर को जस्ट एनक्लोज कर रहा है. अब व्हाट डू यू मीन बाय दिस पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वेश्चन, अब उसको देख लेते हैं. पहले तो मीनिंग समझ आना चाहिए, तभी आपको ये क्वेश्चन समझ आएगा. सिलेंडर इज जस्ट एनक्लोजिंग ए स्फीयर. अब वो कैसे है? इस तरह से है, ये मान लेते हैं सिलेंडर है. और वो जो स्फीयर है वो जो उसके अंदर जस्ट इस तरह से फिट हो रहा है. जस्ट एनक्लोजेस का मीनिंग ये है. तो इससे क्या पता लगता है आपको? स्फीयर ऑफ रेडियस आर दिया हुआ है, तो यानी कि ये तो रेडियस आर हो गया. जितना रेडियस स्फीयर का उतना ही रेडियस सिलेंडर का, तभी वो उसके अंदर फिट होगा. और हाइट, हाइट ऑफ द सिलेंडर, ये मेन चीज है यहां पर कि हाइट ऑफ द सिलेंडर जो है वो अब डायमीटर ऑफ द स्फीयर के इक्वल होने वाली है. डायमीटर ऑफ द स्फीयर, दैट इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. और अगर आप वो इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझ जाते हैं तो ये क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन ओनली, और एवरीबॉडी कैन आंसर दिस वेरी इजीली अगर आपको अंडरस्टैंडिंग लेवल आपका अच्छा है चैप्टर का. तो ये चैप्टर ही ऐसा है सरफेस एरिया वॉल्यूम का. 8th क्लास में भी आपने पढ़ा हुआ है, 9th में तो पढ़ेंगे ही, और 10th के अंदर थोड़े मेजर क्वेश्चन आ जाएंगे उसके. बट क्लास 8 से ये चैप्टर क्यों स्टार्ट होता है? क्योंकि 3-dimensional फिगर्स हैं जिसको कि विजुलाइज करना होता है, दिमाग में सोचना होता है. तो यहाँ पर भी ये सोचने वाला फिगर है. क्या है? कि एक सिलेंडर के अंदर एक स्फीयर जो है वो एग्जैक्टली फिट हो रहा है. तो अब कंसेप्ट कहाँ पे आ गया? यहाँ पे कंसेप्ट ये है कि जो हाइट ऑफ द सिलेंडर है वो डायमीटर ऑफ द स्फीयर के इक्वल होगा. दैट इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. चलो इसको लिख लेते हैं फटाफट. ओके, तो क्वेश्चन के सॉल्यूशन में हम क्या करेंगे? सॉल्यूशन में सबसे पहले लिखेंगे रेडियस ऑफ सिलेंडर इज इक्वल टू द रेडियस ऑफ स्फीयर. दोनों इक्वल ही होंगे. और वो रेडियस कितना होगा? आर, वो तो क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन्ड है हमको. उसके बाद हाइट ऑफ सिलेंडर इज इक्वल टू डायमीटर ऑफ स्फीयर. अब रेडियस आर है तो डायमीटर क्या हुआ? डबल ऑफ रेडियस. तो हाइट ऑफ सिलेंडर जो है h वो 2r के इक्वल हो गई. अब हमें निकालना क्या है? कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर. अब जिसको कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला पता है वही आगे कर पाएगा इसको. कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर इज 2πrh. बस 2πr तो आ रही है, h की जगह पे 2r पुट हो जाएगा, हमारा आंसर 4πr² आ जाएगा. क्वेश्चन में बस इतना ही काम करना है, ओनली जस्ट 1 मार्क क्वेश्चन. और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है,
आज क्वेश्चन ही ऐसे ले रहा हूं मैं, जस्ट बिल्डअप कर रहे हैं सेशन को कि किस तरह से. आई न्यू दैट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स विल बी लेस टुडे बिकॉज नोटिफिकेशन गया नहीं है एंड एवरीबडी वॉज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस 6 PM लाइव स्ट्रीम. नेवर माइंड, कोई बात नहीं, वीडियो अपलोड हो जाएगी, बाद में देख सकते हैं सब लोग. बट जो लोग लाइव देख रहे हैं वो लोग स्टार्टिंग से ही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. ओके, वेरी गुड. कुछ लोगों ने ऑलरेडी आंसर दे दिया है वहां पे, 4πr². मीनाक्षी इज वेरी गुड टूडे. लेट्स सी, अगला क्वेश्चन चलते हैं. क्वेश्चन नंबर 3 फॉर टूडे, जस्ट बिल्डअप ऑफ द सेशन, बिल्डअप ऑफ द लाइव स्ट्रीम्स ऑन सर्फेस एरिया एंड वॉल्यूम. सो दिस इज द थर्ड वन. ओके, सो अब ऐसा ही एक क्वेश्चन और लेते हैं. फाइंड द रेशियो ऑफ द वॉल्यूम ऑफ ए क्यूब टू दैट ऑफ ए स्फीयर विच एग्जैक्टली फिट्स इनसाइड द क्यूब. Now, you have to find the ratio of the volume of the cube to that of the sphere which exactly fits inside the cube. अभी हमने sphere को कहाँ fit किया था? अभी fit किया था हमने cylinder के अंदर. अब हम कहाँ fit कर रहे हैं sphere को? एक cube के अंदर. तो figure बनाने की वैसे जरूरत नहीं है. मैं figure इसलिए बनाता हूँ ताकि थोड़ा सा retention level हमारा increase हो जाए. तो फिर cube बनाने का आसान तरीका क्या होता है? एक square बना लीजिए और थोड़ा सा डिस्टेंस देके इस तरह से एक स्क्वायर और बना लें और कॉर्नर टू कॉर्नर ज्वाइन कर देंगे तो ये एक क्यूब बन जाता है. अब इस क्यूब के अंदर हमें एक स्फीयर को रिप्रेजेंट करना है, तो वो रिप्रेजेंटेशन कैसे होगी? इस तरह से कुछ ऐसे रिप्रेजेंटेशन होगी. अब वो उसके अंदर फिट हो गया, यानी ये इस वॉल को टच कर रहा है, ये पॉइंट इस वॉल को टच कर रहा है, ये पॉइंट इस वॉल को टच कर रहा है. तो हर एक वॉल जो है वो टच हो जाती है, इसके हर एक फेस से वो टच होता है. ओके, तो अब कुछ भी डायमेंशंस इसमें हमें गिवन नहीं है क्वेश्चन के अंदर, हमें क्वेश्चन को खुद इंटरप्रेट करना है, अपने आप इंटरप्रेट करना है. ओके, लेट्स इंटरप्रेट द क्वेश्चन नाउ. क्या हमें इसमें चाहिए? सबसे पहले फाइंड द रेशियो ऑफ द वॉल्यूम ऑफ क्यूब. अब वॉल्यूम ऑफ क्यूब निकालने के लिए हमें साइड पता होनी चाहिए क्यूब की, तो क्यूब की साइड को मैं ए मान लेता हूं. सो लेट, अब सॉल्यूशन के अंदर लिखेंगे, लेट साइड ऑफ क्यूब इज इक्वल टू ए. अगर साइड ऑफ क्यूब ए है तो आप देखो कि यहां से यहां तक ये जो पार्ट है इतना, ये इस फेस पे टच कर रहा है इस वाले फेस पे, और इस फेस पे ये वाला पार्ट टच कर रहा है. तो जो डायमीटर है इसका स्फीयर का, वो क्यूब की साइड के इक्वल होगा. सो दैट इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. ये जो पॉइंट मैं लिख रहा हूं यही चीज इंपॉर्टेंट है. जिसने ये आइडेंटिफाई कर लिया वो क्वेश्चन भी कर लेगा. डायमीटर ऑफ स्फीयर विल बी इक्वल टू साइड ऑफ क्यूब. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. अब डायमीटर जो होता है वो तो डबल ऑफ रेडियस होता है. साइड ऑफ क्यूब तो हमने ए माना हुआ है, तो यहां से रेडियस निकल आया ए अपॉन टू. अब साइड ऑफ क्यूब ए है और रेडियस जो है वो ए अपॉन टू है. यही दोनों चीजें हमें चाहिए थी इसके, इनकी वॉल्यूम्स का रेशियो निकालने के लिए, कि क्योंकि दोनों का एक ही डायमेंशन होता है. जब हम क्यूब की बात करते हैं तो उसमें सिर्फ उसकी साइड होती है और कोई डायमेंशन नहीं होता, और जब हम स्फीयर की बात करते हैं तो उसमें उसका रेडियस होता है. तो ओनली सिंगल डायमेंशन से ही हमारा आंसर आ जाएगा. देखो वहां पे आंसर ऑलरेडी आ रहा है, बहुत सारे लोगों ने आंसर दे दिया है. सोनू गर्ग 6 π बता रहे हैं, बाकी सब भी 6 π बोल रहे हैं. फ्रॉस्ट हैमर आई थिंक आप पिछले क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं. नेवर माइंड, लेट्स सी. अब निकालना क्या है? वॉल्यूम ऑफ क्यूब टू दैट ऑफ वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, ये निकालना है. अब पहले तो हमें फॉर्मूले पता होने चाहिए. वॉल्यूम ऑफ क्यूब इज साइड क्यूब, साइड तो ए है, एंड वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, स्फीयर की वॉल्यूम पता होगी अगर आपको, तभी आगे चलेगा 4π3πr³, ये फॉर्मूला होता है. अब इस फॉर्मूले को आगे करने के लिए आप क्या करेंगे? इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, ए क्यूब एंड 4π3π तो कॉन्स्टेंट है, ऐसे ही रहेगा. आर हमारा a/2 है, तो a/2 का क्यूब हो जाएगा. अब जितनी भी चीजें यहाँ कैंसिल होती हैं वो काट दें, बाकी जो है हमारा आंसर वहीं से इंटरप्रेट हो जाएगा डायरेक्टली. क्या होगा? ए क्यूब अपॉन 4π3π इंटू ए क्यूब अपॉन 8. तो ए क्यूब तो ऊपर से कैंसिल हो गया, 4 यहां से कैंसिल हो गया 2, तो ये आ गया
वन अपॉन पाई बाई सिक्स यानी सिक्स बाई पाई, तो सिक्स रेशियो पाई आंसर यहीं पे छोड़ सकते हैं, पाई की वैल्यू सब्सटीट्यूट करने की जरूरत नहीं है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, नॉर्मली वन मार्क के अंदर ये क्वेश्चन आता है, कोई बहुत बड़ा कंसेप्ट इसके अंदर यूज नहीं होता, लेकिन आपको क्या पता होना चाहिए इसके अंदर, जब हम एक फिगर के अंदर दूसरा फिगर एनक्लोज करते हैं तो डायमेंशंस जो हैं वो आपस में कैसे रिलेट होते हैं, दैट इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर। क्लास नाइन्थ वाले जो बच्चे यहाँ पे देख रहे हैं उन लोगों को बता दूं कि ये सब बहुत ही बेसिक चीजें हैं जो आपको आनी चाहिए इस चैप्टर को आगे करने के लिए। अगर आप कर पाएंगे तभी आप आगे इस चैप्टर को चला पाएंगे, अदरवाइज बहुत डिफिकल्ट होने वाला है चैप्टर आगे जाके। सभी लोग जो है ना 80% बच्चे वो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम चैप्टर को कह देते हैं कि सर ये तो बहुत मुश्किल है, ये हम बार बार करते हैं तभी भी हमें नहीं आता। उसका रीजन यही है क्योंकि बेसिक अंडरस्टैंडिंग ही डेवलप नहीं हो पाती। चलो एक क्वेश्चन और देखते हैं, अब कैसे रिलेट करते हैं हम फिगर्स को। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री, अलग अलग तरह के क्वेश्चन करके देखेंगे कि किस तरह से हम फॉर्मूलो को याद कर सकते हैं। थ्री क्यूब्स ईच ऑफ साइड 3 सेंटीमीटर आर जॉइंड एंड टू एंड टू फॉर्म ए क्यूबॉइड, फाइंड द टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। अब क्वेश्चन के अंदर तीन क्यूब्स हैं जिनको हमने ज्वाइन करके एंड टू एंड ज्वाइन करके, एंड टू एंड का मतलब समझते हैं ना, जहां पे एक खत्म वहां से दूसरा स्टार्ट, जहां दूसरा खत्म वहां से तीसरा स्टार्ट, तो तीनों को ऐसे ज्वाइन कर दिया। तो अगर छोटे छोटे क्यूब्स को तुम एक साथ रखोगे लाइन में और ज्वाइन कर दोगे तो क्या फिगर बनेगा, जस्ट विजुअलाइज करके देखें। एब्स्ट्रैक्ट मैथ्स आ गई है, अब कंक्रीट मैथ्स खत्म हो गई है, जो सामने दिखती थी ना मैथ्स वाली मैथ्स सब खत्म होनी शुरू हो जाएगी 9th-10th लेवल पे। आपको विजुअलाइज करना है कि हम क्या चीज जो है सोच रहे हैं। ओके तो अब ये जो हम तीन क्यूब्स की बात कर रहे हैं एक्चुअल में ये ऐसे है, कैसे ज्वाइन किए मैं आपको फिगर से रिप्रेजेंट करके दिखाता हूं तो आपको समझ आ जाएगा कि हम क्या एक्चुअली में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं और कैसे रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। जो सरफेस एरिया वॉल्यूम के चैप्टर के अंदर फिगर्स होते हैं ना, दे आर स्किल बेस्ड, आपके पास स्किल होनी चाहिए उन फिगर्स को बनाने के लिए। अगर स्किल होगी तो आपके फिगर्स बहुत अच्छे बनेंगे, अगर स्किल नहीं होगी तो आप स्ट्रगल करेंगे उन फिगर्स को बनाने के लिए। आप देखेंगे कि जो मैं फिगर बना रहा हूं उस फिगर में वाकई आपको लगेगा जैसे तीन क्यूब्स को हमने ज्वाइन करके रखा हुआ है। अब आप देखो इसको, क्या आपको लग रहा है इसमें तीन क्यूब ज्वाइन किए हुए हमने, लग रहा है ना ऐसा ही फिगर आपने बनाना है। अगर आप फिगर बना के आते हैं बोर्ड एग्जाम के अंदर 10th क्लास में, 9th में भी चैप्टर है पूरा, तो आपको फिगर ऐसा बनाना है, दिखना चाहिए और लगना नहीं चाहिए कि आपने स्केल यूज भी नहीं किया, ऐसा फिगर आपका उभर के आना चाहिए। ओके बहुत सारे आंसर्स आ गए हैं वहां पे, लेकिन मुझे कोई यूनिट्स गलत दिख रही है वहां पे। आई वॉन्ट द टोटल सर्फेस एरिया, एरिया की यूनिट क्या होती है, इट इज स्क्वायर सेंटीमीटर्स। वहां देखिए अभी किंग जोडियक, वहां पे एक यूनिट ठीक लगाई है, बाकी सबने यूनिट गलत लगाई हुई है, पता नहीं क्या निकाल रहे हैं आप लोग, लेंथ तो निकालनी नहीं है उसके अंदर, देयर इज समथिंग रॉन्ग गोइंग ऑन देयर, जस्ट थिंक कि आप क्या गलत कर रहे हैं। ओके टू थ्री क्यूब्स ईच ऑफ साइड 3 सेंटीमीटर, तो इसकी जो साइड है वो भी 3 सेंटीमीटर, इसकी भी साइड 3 सेंटीमीटर, इसकी भी 3 सेंटीमीटर। अब आपने इसमें क्या मेन कंसेप्ट जो है वो आपको याद रहना चाहिए, वो ये कि जब तीन या तीन से ज्यादा क्यूब्स को ज्वाइन करते हैं तो लेंथ ऑफ द क्यूबॉइड जितने क्यूब्स हैं मल्टीप्लाइड बाय वन साइड 3 सेंटीमीटर, यानी जो लेंथ है वो 9 सेंटीमीटर हो गई, लेकिन जो ब्रेथ है, ब्रेथ ये वाली है देखिए जो स्लैंट बनाई हुई है, ये तो 3 सेंटीमीटर ही रहेगी, चाहे आप कितने मर्जी जोड़ लो तो ब्रेथ तो 3 सेंटीमीटर ही रहेगी, और जो हाइट है वो भी 3 सेंटीमीटर ही रहेगी, जितने मर्जी एड करते जाओ इसके आगे, तो हाइट रिमेन्स 3 सेंटीमीटर। क्या चीज चेंज होती है, ओनली लेंथ चेंज होती है, और जब लेंथ चेंज हो गई तो फिर डायमेंशंस भी बदल गए, तो इसलिए अब हमें निकालना क्या है, फाइंड द टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड। तो टोटल सरफेस एरिया ऑफ क्यूबॉइड का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा, वेरी सिंपल वन मार्क क्वेश्चन अगेन। टीएसए ऑफ क्यूबॉइड इज 2 टाइम्स एलबी प्लस बीएच प्लस एलएच, जस्ट वैल्यू सब्सटीट्यूट करके आंसर आ जाएगा, एल इंटू बी 9 इंटू 3 27, बी इंटू एच 3 इंटू 3 9, L into H
9 into 3, 27. So ye aa gaya twice of 54, 63. So 126 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि हमने एरिया निकाला है. तो आपको एग्जाम में एरिया भी निकालने के लिए आ सकता है और वॉल्यूम निकालने के लिए भी आ सकती है. बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको यूनिट क्या लगानी है आंसर के साथ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. तो अभी बहुत सारे आंसर्स आ गए हैं, लेकिन जिनका भी आंसर 90 सेंटीमीटर स्क्वायर आया, आप चेक कर लें कि आपने कहां पे गलती की है. देर आर मेनी रॉन्ग आंसर्स देर. 90 सेंटीमीटर स्क्वायर गलत आंसर है एंड 126 सेंटीमीटर स्क्वायर वॉज द आंसर आई वॉज लुकिंग फॉर दिस क्वेश्चन. क्यों आंसर गलत हुआ है हमारा? कहीं आपने 6 लेके तो नहीं कर दिया उसको? हाँ जी, 6 लेके कर दिया है बहुत सारे लोगों ने, क्योंकि 3 क्यूब्स हैं यहाँ पे, 2 क्यूब्स नहीं है. अगर 2 क्यूब्स होते तो शायद आंसर 90 आता उसका. सो हूएवर हैज गिवन द रॉन्ग आंसर देयर, आप उसको रेक्टिफाई कर लें. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस इज क्वेश्चन नंबर 4. दीज आर ऑल बेसिक क्वेश्चंस. बार बार बोल रहा हूं मैं कि दिस इज जस्ट, वी आर बिल्डिंग अप द चैप्टर नाउ. धीरे धीरे बिल्डअप कर रहे हैं हम चैप्टर को. टू सिलेंडर्स हैव इक्वल बेस इफ वन इज 15 सेंटीमीटर हाई एंड द अदर इज 20 सेंटीमीटर हाई. Find the ratio of volumes. चलिए, very simple question again, one mark question. सब one mark question चल रहे हैं आज. This is one of the chapters, you know, surface area volume, जिसमें one mark के question सबसे ज्यादा मिलेंगे आपको, और बहुत practice चाहिए आपको. The more you practice, the more confidence you gain. Okay, चलिए इसको solve करते हैं. What do you mean by having equal bases? तो जब हम कहते हैं ना कि इक्वल बेसिस हैं, इक्वल बेसिस, इसका मतलब दोनों के रेडियस सेम है, इक्वल रेडियाई. तो 3:4 आंसर आ रहा है. देखो कई लोगों का वहां पर वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट सिलेंडर, क्योंकि रेशियो ऑफ वॉल्यूम्स निकालना है ना, तो वॉल्यूम ऑफ फर्स्ट सिलेंडर अपॉन वॉल्यूम ऑफ सेकेंड सिलेंडर. वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर एच. अब नीचे भी पाई आर स्क्वायर एच लिखना है. इक्वल बेसिस है मतलब रेडियस सेम है, तो रेडियस तो दोनों का आर ही रख लो. हाइट दोनों की डिफरेंट है, तो मैं यहां कैपिटल एच यूज कर लेता हूं. तो अब इसमें इसको निकालने के लिए पाई कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, बिकॉज इक्वल रेडियाई है, तो इसलिए दोनों को स्मॉल आर से रिप्रेजेंट करके हमने स्ट्राइक ऑफ कर दिया. बचा क्या? स्मॉल एच बाई कैपिटल एच. अब स्मॉल एच 15 है, कैपिटल एच 20 है, तो दोनों का रेशियो 3:4 यानी 3:4 आंसर आ गया. सो अब आपको एक चीज पता लगेगी कि जब भी इक्वल बेसिस होते हैं तो जो हाइट्स का रेशियो होगा वही वॉल्यूम्स का रेशियो होगा. अगर आप इसमें कर्व्ड सरफेस एरियाज का रेशियो लेते ना, तो भी आंसर हमारा सेम ही आता, 3:4. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट. अब ये चीजें जो है वो जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स लेवल पे जाएंगे, 9th क्लास से पास करके, 10th क्लास से पास करके, तो आप देखेंगे कि ये कॉम्पिटिशन लेवल पर ये क्वेश्चन ओरल करने होते हैं हमें, एंड वी कैन नॉट अफोर्ड टू यूज पेन एंड पेपर इन सच क्वेश्चंस. एंड इफ यू स्टार्ट यूजिंग पेन एंड पेपर, देन यू विल स्पेंड लॉट ऑफ टाइम, एंड टाइम मैटर्स अ लॉट इन दोज कॉम्पिटिशंस, बिकॉज इन ए लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम यू हैव टू सॉल्व ए नंबर ऑफ क्वेश्चंस. तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं ये ओरल क्वेश्चंस कहलाते हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस कहलाते हैं, जिसमें कि कंसेप्ट क्लियर तो हमारा आंसर आ जाएगा, लेकिन कंसेप्ट क्लियर नहीं, देन यू आर गोइंग टू स्ट्रगल क्वाइट अ लॉट इन आंसरिंग दीज टाइप ऑफ क्वेश्चंस. अच्छा लगा ना क्वेश्चन? आपने तो 5 लिख दिया बोर्ड पे. लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. धीरे धीरे सब लोग ज्वाइन कर रहे हैं अभी सेशन को, लेकिन वी विल बी सीइंग हाउ मच टाइम आई कैन स्पेंड ऑन दीज क्वेश्चंस टुडे. लेट्स सी, और थोड़े क्वेश्चंस उठाते हैं. एक दो क्वेश्चन ऐसे लेते हैं जो क्लास 9th में काफी इंपॉर्टेंस रखते हैं.
देर इज ए ग्रेनरी, ग्रेनरी समझते हैं आप, जहां पे ग्रेन के बैग्स जो है वो स्टोर करते हैं, स्टोर रूम. ए ग्रेनरी इज इन द शेप ऑफ ए क्यूबॉइड 8 meter into 6 meter into 3 meter. ये उसके डायमेंशन हैं ग्रेनरी के. इफ वन बैग ऑफ ग्रेन ऑक्यूपाइज ए स्पेस ऑफ 0.65 meter cube, हाउ मेनी bags can be stored in the granary. Again a very very simple question, concept based question. जिसको concept आता है उसको question भी आता है. कैसे करते हैं इस तरह के questions को, जब एक बड़ी चीज की हमें dimensions दे रखे हो और उसके अंदर हम छोटी चीजें store कर रहे हो, तो पहली बात तो ये कि ध्यान रखना है कि हमेशा ये वॉल्यूम का क्वेश्चन है. और वॉल्यूम का क्वेश्चन है तो जब भी नंबर ऑफ निकालना हो, यानी देखो आपको पूछा ना हाउ मेनी मींस आपने नंबर ऑफ निकालना है, नंबर ऑफ बैग्स, हाउ मेनी बैग्स. सो जब भी आप नंबर ऑफ निकालेंगे किसी भी चीज का तो वॉल्यूम्स का नॉर्मली यूज होता है. और कैसे निकालते हैं, जो भी बड़ी चीज है उसकी वॉल्यूम को छोटे छोटी चीज की वॉल्यूम से डिवाइड करना है आपने, तो नंबर ऑफ थिंग्स निकल आता है. ये तो ऐसी बात हो गई ना, जैसे एक कमरे के अंदर कितने बैग्स रखे जा सकते हैं, एक की वॉल्यूम आपको दी हुई है. अब कैसे पता आपको कि ये वॉल्यूम दी हुई है, 0.65 मीटर क्यूब है ना. मीटर क्यूब किसकी यूनिट होती है, मीटर क्यूब यूनिट होती है वॉल्यूम की. अब वो चीज इंपॉर्टेंट है, उसी से पता लग रहा है कि ये क्वेश्चन वॉल्यूम का है, एरिया का नहीं है. तो क्या करेंगे, नंबर ऑफ बैग्स मैंने अभी आपको बताया कि क्या करते हैं नंबर ऑफ निकालने के लिए. नंबर ऑफ निकालने के लिए वॉल्यूम लेते हैं, वॉल्यूम ऑफ ग्रेनरी यानी जिस चीज में स्टोर करना है बड़ी चीज, और वॉल्यूम ऑफ वन बैग से उसको डिवाइड कर देंगे. तो वॉल्यूम ऑफ ग्रेनरी, ग्रेनरी की शेप में क्यूबॉइड, और क्यूबॉइड की वॉल्यूम होती है लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट. और वॉल्यूम ऑफ वन बैग क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन है, ये था 0.65 मीटर क्यूब. उसको तो सॉल्व भी नहीं करना आपने, बस आप वैल्यूज पुट करो LBH की, आपका आंसर आ जाएगा. कुछ वहां डेसिमल्स में आंसर्स आने स्टार्ट हो गए हैं वहां पर, तो कोई बात नहीं, देख लेते हैं. एग्जैक्ट नंबर ऑफ बैग्स हम कोट करेंगे, डेसिमल में आंसर निकाल के आएंगे अगर डेसिमल में आ रहा है तो, और उसके बाद एग्जैक्ट नंबर कोट कर देंगे वहां पे कि इतने बैग्स उसके अंदर स्टोर हो सकते हैं, उससे ज्यादा स्टोर नहीं हो सकते. चलो लेंथ ब्रेथ हाइट की वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे 8 6 3, और नीचे 0.65 है ना, तो 0.65 को अगर आप 65 अपॉन 100 लिखोगे तो वो 65 अपॉन 100 100 अपॉन 65 बन जाएगा इस तरह से, राइट. अब यहां पर 5 से 13 टाइम्स एंड 5 से 20 टाइम्स, इससे ज्यादा तो कुछ चीज कैंसिल नहीं हो रही हमारी, तो आप इसको डेसिमल्स में निकाल लेंगे. अब आपका आंसर जो है वो डेसिमल्स में आएगा, तो 8 6 48 और ये 60 अपॉन 13, तो ये हो गया 0, 13 यहां लिख देते हैं 0, 6 8 48, 8 4, सो 24 4 28, सो 2 8 8 0 अपॉन 13. तो इसको डिवाइड करेंगे, 13 2 26, सो 28, 13 2 26, सो 20, 13 1 13, 70 आ गया, तो 5 इतना आ रहा है ना अप्रोक्स. अब आगे आपको करने की जरूरत ही नहीं है, तो इसको इंटरप्रेट करेंगे, देयरफॉर 221 बैग्स कैन बी स्टोर्ड. उसका रीजन क्या कि 221 से थोड़े से ज्यादा आधा बैग 0.5 बैग और स्टोर कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट नंबर ऑफ बैग्स इज ओनली 221. सो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन आपको कंसेप्ट क्या आना चाहिए, कंसेप्ट आना चाहिए आपको कि हम जब नंबर ऑफ निकालते हैं किसी चीज का तो बड़ी चीज की वॉल्यूम को छोटी चीज की वॉल्यूम से डिवाइड करना होता है. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये वाला. ओके, अब क्वेश्चन नंबर 6 करने से पहले कुछ चीजें आपको बता देना चाहता हूं कि हम
किस किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो हमारे आते हैं, नाइन्थ और टेंथ कंबाइंड की बात कर रहा हूँ, क्योंकि इन माई स्कूल आई गो फॉर नाइन्थ एंड टेंथ कंबाइंड, क्योंकि नाइन्थ क्लास के अंदर आप टेंथ लेवल के क्वेश्चंस भी कर लेंगे तो टेंथ क्लास के अंदर जब जाएंगे तो आपको बहुत आसानी से आ जाएगा, और 60% से 70% पार्ट जो नाइन्थ और टेंथ का है वो सेम ही है दोनों चैप्टर्स का। तो इसलिए ऑल दोज हु आर वॉचिंग क्लास नाइन्थ स्टूडेंट और क्लास टेंथ स्टूडेंट्स वो सब समझ सकते हैं इस चीज को कि मैं क्या कह रहा हूँ, राइट? ओके, कुछ बेसिक क्वेश्चंस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं कि इसके जो बेसिक क्वेश्चंस हैं वो कैसे होते हैं। इसके बाद जो नंबर ऑफ टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं उसमें इंपॉर्टेंट टाइप्स जो होती हैं वो सबसे पहले होता है कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स। इसके क्वेश्चंस हमने करने हैं कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स के। अब कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स में क्या होगा, दो या दो से ज्यादा सॉलिड्स को हमने जोड़ा हुआ है, जैसे ऊपर से हमने कोनिकल ले लिया और नीचे से हेमिस्फीयर ले लिया, देखो इस तरह के सॉलिड्स ये कॉम्बिनेशन में आएंगे। अब कॉम्बिनेशन के अंदर हम उसकी वॉल्यूम निकालना भी सीखेंगे और हम उसके सरफेस एरिया निकालना भी सीखेंगे, ओके? सो कॉम्बिनेशन और किस तरह की हो सकती है, ऊपर से सिलेंड्रिकल भी हो सकता है इस तरह से और नीचे से हेमिस्फीयर हो सकता है, या फिर ऊपर से कोनिकल हो सकता है जैसे टेंट होता है, ऊपर से कोनिकल और नीचे से सिलेंड्रिकल हो सकता है इस तरह से, या कैप्सूल की शेप हो सकती है। आपने कैप्सूल देखे होंगे, उसमें क्या होगा, आप एक सिलेंडर लेंगे सेंटर में और दोनों साइड हेमिस्फीयर इस तरह से जोड़ देंगे, इस तरह से। तो ये सारी जो कॉम्बिनेशंस है ना सॉलिड्स की, वी हैव टू डू ऑल दीस टाइप ऑफ क्वेश्चंस इन क्लास नाइन्थ एंड टेंथ बोथ। अगर आप इस तरह के क्वेश्चंस कर पाए तो आपका एक क्वेश्चन पक्का है बोर्ड एग्जाम का, श्योर शॉट, कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स। इसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स के बाद हमारे कुछ पर्टिकुलर तरह के क्वेश्चंस आते हैं एम्बैंकमेंट वाले क्वेश्चंस होते हैं कि किसी एक स्क्वायर प्लॉट है या रेक्टेंगुलर प्लॉट है, उसमें से हमने वेल खोद दिया, एक कुआं खोदा और उसके अंदर से जो मिट्टी निकली उसको उसके चारों तरफ फैला दिया, तो क्या होगा, एम्बैंकमेंट बन जाएगा। एम्बैंकमेंट होता है जो एलिवेटेड प्लेटफॉर्म होता है उसको एम्बैंकमेंट बोलते हैं। सो उस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी एम्बैंकमेंट के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये भी आपको जरूर करने हैं। देन फ्लो ऑफ लिक्विड्स थ्रू पाइप्स, इस तरह के क्वेश्चंस भी हमने करने हैं। देन आपको मेल्टिंग एंड रिकास्टिंग के क्वेश्चंस करने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मेल्टिंग एंड रिकास्टिंग। नाउ क्लास नाइन्थ के बच्चे अगर इतना भी कर लेते हैं ना इस साल, चार पांच तरह के मेल्टिंग एंड रिकास्टिंग में क्या होगा कि आपको एक पर्टिकुलर शेप दी हुई है, उसको मेल्ट किया आपने और एक नई शेप बना ली, राइट? तो आपको नई शेप का कोई डायमेंशन निकालना होगा। तो फ्रेंड्स, चार और पांच क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, जस्ट ये इसलिए कि थोड़ा सा रिफ्रेश हो जाए, मेमोरी रिफ्रेश हो जाए कि हमने नाइन्थ क्लास में क्या किया था और कैसे किया था। कुछ चीजें मैंने आपको बताई कि इस तरह के क्वेश्चन हमने करने हैं। क्लास टेंथ वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम आगे फ्रस्टम ऑफ ए कोन ये भी करें। ये फ्रस्टम ऑफ कोन अभी आएगा, आगे क्या होता है ये सारी चीजें हम ऑलरेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स, इतना ही, मैं आपको एक बेसिक मॉड्यूल शेयर करूंगा अभी आपके ग्रुप्स के ऊपर, आप उसको सॉल्व करें। अभी मुझे पता है कि इंटरनेट की थोड़ी प्रॉब्लम आती ही है और या कैमरा क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं है, वो इंटरनेट स्पीड के कारण हो रहा है। कैमरा तो हाईएस्ट क्वालिटी का कैमरा लगा हुआ है, इसीलिए इंटरनेट स्पीड की प्रॉब्लम आ रही है, बिकॉज इट कंज्यूम्स अ लॉट ऑफ डेटा। ओके, कोई बात नहीं, दिस इज इट। मैं पांच क्वेश्चन और थोड़ा सा बेसिक्स ही डिस्कस करना चाहता था आपसे। So this video will be uploaded soon and then you can repost it. So that's it from me today. We'll look for the module which I'll be sharing and then you can solve that module. And after that, we will have a discussion session on that. I'll arrange for a better connection. Okay, thank you so much and God bless everybody. Stay at home, please do not move out as directed by the government.